हेलो गाइस, RTX इलेक्ट्रॉनिक्स में आपका स्वागत है। आज हम आपको कंप्यूटर खाता के लोडर के बारे में बता रहे हैं। अगर लोडर का वायर अगर चूहा कुतर दिया हो तो वो कैसे बनता है वो आज हम आपको बताएंगे। तो वीडियो देखने से पहले वीडियो को स्किप ना करें और शुरू से अंत तक देखते रहें। ये रहा जिक्को का वेट मशीन। आज हम इसके बारे में बता रहे हैं कि ये क्या प्रॉब्लम है। इसमें आपका प्रॉब्लम है लोडर सेल के बारे में। लोडर के बारे में बता रहे हैं आज। इसका लोडर क्या हुआ है आज मैं बता रहे हैं। ये लोड नहीं ले रहा है तो इसमें चूहा कुतर दिया गया है। आज इसको कैसे बनाएंगे हम इसके बारे में आपको बताएंगे। पहले एलेंकी से इसको खोलेंगे। सबसे पहले ये जंग लग गया है, इसमें पेट्रोल दो या मिट्टी तेल से वो दो। इसे खुलने के कारण तुरंत ये खुल जाएगा। अब इसको हथौड़ी से पहले इसको मारेंगे, जो कि इससे कार्बन झड़ेगा। टंकी से पानी आ रहा है, मोटर से पानी आ रहा है। करे पड़ते सिस्टम खत्म डबल करे पड़ते जितना भी स्टाफ पानी चली रहा है डबल करे पड़ते डबल ये अच्छी बोला कैसा जगह हाँ तो लो अरे लगे ले जाती होता है जागरण तो नहीं लेना लगे ले कि डाउन साइड लो हरियाणा नहीं कर पा रहे पिन लग मारे जो अंगड़ा घंगड़ा बाका बड़का इसी फेसबुक पे आया था वीडियो बनाए काहे लड़ खोली ने बुदला है कि नहीं वीडियो भी बना रहे हैं। थोड़ा वाले ले थोड़ी अब किसका है कंपनी हमारा वीडियो बनाना थोड़े खड़ा करिए। कंपनी में इसने एमसील को नट थी तार खुली देते ना भूल रहा है कि बस लास्ट टाइम मोबाइल पे वीडियो बना रही है हमने वो समझ लेना जैसा बिना हो ना सुनना सही तार है ना अपना ना दे भैया सही तार है इसमें ने कि नंबर दिए देते हैं मार्कर से इतना नंबर कितना था 50 उतार खोल रहे उतार खोल नहीं भुलाएंगे नहीं फटी है तो कत्तल लगे के लिए खोली लगा फटी जब तेल देने से फूलता जल्दी है। पेट्रोल दे दो ये फूल के एक खुल जाए आराम से।
इसको पहले साफ किया जाए। तो ये आपका 300 केजी का लोडर है। ये आपका 300 केजी का लोडर है। इसका सबसे बुरा हाल हो गया था, चूहा कुतर दिया था इसको जड़ से। अब बनाना कैसे है इसको दिखाते हैं आप लोग को। वीडियो का स्किप मत करना, शुरू से अंत तक देखते रहना। सब काट देंगे कटर से। और करना क्या है, आपको यहाँ पे थोड़ा थोड़ा छीलना है इसको। यहाँ मत करना, इधर मत करना, यहाँ पे करना है। जैसे हम करके दिखाते हैं आपको। चूटा ले लो या कुछ टेस्टर ले लो, उससे कर सकते हो आराम से। आराम से धीरे धीरे करना है, कुछ जरूरी नहीं जबरदस्ती करना, नहीं तो वायर टूट जाने के बाद ये गड़बड़ी हो सकता है। इसके अंदर तार बिछा हुआ रहता है और यहाँ लोडर का कुछ कॉइल रहता है जो कि उससे काम होता है। धीरे धीरे करना है दोस्तों, कोई जरूरी नहीं हड़बड़ करो जो कि वायर काट दो। आपको इस वीडियो को शुरू से अंत तक के लिए बना रहा हूँ, जो कि अच्छा से समझ में आ जाएगा आप लोग को। लोग इसको बना नहीं पाते हैं तो नया लगा देते हैं लोडर को। तो इसको निकाल दिए। अब इस वायर को बाहर निकालना है। कैसे निकालना है अब अच्छा से बताते हैं, ज़बरदस्ती खींचना भी नहीं है। एक और बात बताता हूँ, जैसे कि कौन सा वायर किस में जुड़ता है अगर याद ना रहे तो करना क्या है, जैसे कि ये रेड है तो हमको यहाँ आर लिखना है। इससे कि तुमको
भूल नहीं पाओगे। और ये वाइट है, W लिखना है। ये G है तो ये ग्रीन लिखना है, G लिखना है। ये ब्लैक है तो यहाँ B लिखना है। इससे तुमको समझ में आएगा कौन सा वायर किस में जोड़ना है, कि कभी भूल ना पाओगे। ठीक है। नेक्स्ट अब इसको हम निकाल के दिखाएंगे कैसे निकालना है। अब इसको सोल्डिंग करके इसको निकालना है बाहर। हो गया। अब इसको निकालना है, इसको खींच लो। हाँ भैया, एक मिनट। दूसम से दुनका पहुंची जा रहा है, 100-150 दुनका नहीं दुनका चाहे रात में गाड़ी में देवे करे और अब तो हमरा नंबर ले बढ़ गया बोलिया लोड में दे दादा के हां बढ़िया है दारू पी रहा दारू पी रहा तो गुस्सा सुनिया कौन वे कर दे हमारे अंदर बैठ गया हम का ये देखै छी ब्रेक पर चढ़ने तो ब्रेक मार दे नहीं कहीं मार दे ब्रेक में इसलिए डर था ब्रेक मार दे नहीं करे इसलिए डर से आप दिया कि मो तो बढ़िया था दाब कम कर देख रही है कई 4-5 साल के साथ में जब घर पर ला गाड़ी डबल लोड के साथ
अच्छा ये करते हैं ना और भैया भाई को नहीं मरेगा देखो क्या क्या ऐसा चीज़ देंगे ना लीजिए ना ये हो गया। अब करना है क्या दोस्तों, अब यहाँ पे आपको साफ़ करना अच्छा से है, सब में प्रिंट को अच्छा से उगाना है, जो कि आपको सोल्डिंग करने में कोई प्रॉब्लम ना हो। तो धीरे धीरे सबको साफ़ किया जाए यहाँ पे। टाटा को मिल दीजिए 50 वाला। साफ़ करते हैं तो वीडियो को स्किप करते हैं, उसके बाद साफ़ करके आपको दिखाते हैं। ये रहा प्रिंट, ये रेड है, ये वाइट है, ये ग्रीन है, ये ब्लू है, ब्लैक है। तो आपको अब क्या करना है, इससे पहले आप वायर को बाहर निकालें, उसके बाद वायर को छील कर सोल्डिंग करके आप इस सब में सोल्डिंग करें। आपको करके दिखाता हूँ। इसको पहले अच्छा साफ़ कर देना है ब्रश से, ताकि समझ में आ जाए। ठीक है, वायर आपका ये लगेगा, ये आपका वायर लगेगा। इसमें आपको 4 वायर मिल निकल जाएगा, इसमें रेड, वाइट, ब्लैक, ग्रीन। अब इसको यहाँ इससे निकाल के तार को बाहर निकालना है। ठीक है, निकाल के दिखाते हैं। देखो इस वायर को हमको इसमें देना है, जो कि आपको बाहर निकल जाए। जैसे निकालना है बाहर आपको। तार बहुत बड़ी हो गई है, इसको छोटा करना है। छील दिए इसको, अब इसको छीलना है, सबको छील के दिखाते हैं। अब इसको
लाल वाला को इस रेड वायर को यहाँ सोल्डिंग करना है। रेड वायर को यहाँ सोल्डिंग करना है। एक हाथ से कर रहा हूँ, एक हाथ से कैमरा पकड़ा हूँ, इसीलिए इतना लेट हो रहा है। मेरा स्टैंड टूट गया है, इसीलिए पकड़ने में बनता है। एक मिनट टूट गया, कितना हो गया? मेरा स्टैंड टूट गया था ना। रेड वायर को यहाँ जोड़ना है। वाइट है, इसके बाद वाइट लगाना है। ग्रीन है, अब ग्रीन देना है। ब्लैक है, ब्लैक करना है। उठा के चलो हेलो ये रेड था, रेड दे दिए। वाइट था, वाइट दे दिए। ग्रीन था, ग्रीन दे दिए। ब्लैक था, ब्लैक दे दिए। अब करना क्या है दोस्तों, इसको एक ग्लू गन का स्टिक जो आता है उसको इससे जमा देना है, जो कि वायर कभी भी भूल से भी ना निकले बाहर। ठीक है, चलिए आपको दिखाते हैं जमा के। ये ग्लू गन है, इसमें स्टिक है, देखो जमाना है यहाँ पे। अभी गर्म होने दो, लगाएं लाइन पे। ये ग्लू गन है, इसका प्राइस 250 मिल जाएगा मार्केट में। बात है क्या यहाँ भी बात करते जो काम कर ग्रीन, वाइट, रेड, वाइट, ग्रीन, ब्लैक।
लगल को देखा जा काटी दल को लगल को ना हनु लगा रहे थे अब का वो पते चल रहा है रहता है दिखाई पते तो लगे पानी हर जगह बंद रही है ओ इधर अभी बहुत कम है बढ़िया है सब कुछ लगा दे पाइप लगा दे पानी अगर लगा दिया कैसा है लगल के कैसा ही पानी है इसका उड़ी उड़ी का गुंडी है हेलो राजा है हाँ हाँ उधर सुए से कहाँ में करे ना उठाओ क्यों बोलेंगे? इसको जमाने से क्या होता है कि तार बाहर नहीं निकलेगा। स्टेप बाय स्टेप बताते रहूँगा, वीडियो को स्किप मत करना। ये मेरा हो गया, अब उसको बाहर निकालना है। अब इसको सूखने दो, उसके बाद इसको बैठाना पड़ेगा स्टैंड को। अब करना क्या है, इसके द्वारा इसको बाहर निकालना है। इसको यहाँ से खींचना है, बाहर निकालना है। तो करना क्या है, इसको काट कर तार छील दो थोड़ा सा पहले। इस वायर को तो यहाँ से खोल लो, खोल दिए। और इसको यहाँ से पत्ते खींचो बाहर, उससे छीलना है इसको। अब इसको सोल्डिंग कर दिए। अब इसके द्वारा इसको बाहर निकालना, यहाँ से धीरे धीरे खींचना है। इसके दिखाते इस तरह आपको बाहर निकाल लेना है। यहाँ से बाहर निकल जाएगा, इस तरह से आपको बाहर निकाल लेना है। अब ये है क्लिप, ये क्लिप है। अब इसको यहाँ पे इसको लगाना है। कैसे लगाना है, इसका कोड आता है, दिखाते हैं। ये है कोड जो आपका यहाँ लगेगा, आपका यहाँ लगेगा। जो इसमें लिखा हुआ 1 नंबर, 2 नंबर, 3 नंबर, 4 नंबर, सब ये जो वायर है सब में लगाना है। सब में बताते हैं कैसे लगाना है।
ये जो 1 नंबर दिया गया है, 1 नंबर में आपको रेड बटन, रेड बल्ब तार जोड़ेंगे। ठीक है, एक में रेड, दूसरे में ब्लैक, तीसरे में वाइट, चौथे में ग्रीन। ये पकड़े इसे, यहाँ पकड़े रखना। ठीक है, यहाँ देखना। एक में रेड, दूसरे में ब्लैक, तीसरे में वाइट, चौथे में ग्रीन। एक नंबर में रेड, दूसरे नंबर में ब्लैक, तीसरे नंबर में वाइट, 4 नंबर में ग्रीन। अब इसको हम लगाएंगे। क्लिप लगा देना है। अब इसको चेक करेंगे। ये लोडर बनकर तैयार हो गया है। अब देखें, यहाँ पे लोड बताने लगा। तो आपको इसी प्रकार से आपको बनाना है। ये आपका राइट हो गया। इसको टाइट कर रहे हैं। ये आपका कंप्लीट हो गया है। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और बगल में सब्सक्राइब का बटन ज़रूर दबाएं, जो कि लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुंच सके। इसी प्रकार से टाइट करना है, लूज ना छोड़ें। लूज होने के कारण कभी वेट करते समय ये लूज हो जाता है, जो कि ये मेरे में जाने लगता है बार बार। टाइट बहुत ज़ोर से हार्ड करें। मेमोरी नहीं है, मेमोरी नहीं है, सिर्फ
गया।